वेलकम टू द व्लॉग। आज अशोक भाई हमारी बाइक ठीक करेंगे। हैं अशोक भाई? हैं अशोक भाई? आज आप बाइक ठीक करोगे? भाई तो स्टैंड तो पूरा टेढ़ा कर दिया है, देख नहीं रहा भैंचो, पूरा स्टैंड टेढ़ा करके रखा हुआ। स्टैंड कितने का आएगा? स्टैंड होगा 250-300। तू भैंस की 5,000 का बिल बैठवा देगा मेरा करते करते। 2,000 का तो अभी बिल हो गया। मुतना चालू कर दिया इसने। इसीलिए प्लेट बोल रहा था आपको। खत्म हो गया ना? इस बार तो चल जाएगा प्लेट, नहीं अगली बार प्लेट करवा लेना। नहीं भाई तू प्लेट ले आ। इस प्लेट जो किस गया वो है ना? हेलो गाइस, हाउ आर यू? एक गधा हमेशा लेट कर आता है। पहले मेहुल लेट कर रहा था, अब ये लेट करा रहा है। यार ये देखिए एकदम से क्या हुआ है। जो साइलेंसर से निकल रहा है। क्या करके? ऑन करना भी पता लग गया। मैं ऑन कर। तूने उसको कोड स्टार्ट नहीं करा? कर तो रख रखा था। कितनी देर? 10-15 मिनट। दोबारा कर। आप ऑफरोडिंग कर रहे हैं आजकल? हम लोग भाई भी पहुंच गया। ये रहा भाई। भाई थक गया? कल कब सोया था सही बताइए? 2 बजे। भाई मैं 3:30 से 8 बजे सोया और 5 बजे उठा दिया था मेरे को, क्योंकि मुझे नींद ही नहीं। हाँ तूने ही उठाया था मेरे को।
हाँ उसके बाद दिखनी बंद हो गई ये वाली। हाँ भाई साहब पहुँच गए भाई, काला आ रहा हूँ पूरा। कोई नहीं, गोरा कर देंगे, मैं तो गोरा आ रहा हूँ। कैसे गोरा आ रहा है? अब ठीक है। वो कह रहा हूँ गोरा आ रहा है। अब सही है भाई असली गोरा तो मूतने गया, उसका तो टट्टी निकल गया। अरे तुझे छुट्टी मिल जाएगी। अरे पोटर वाले भैया तुम कुछ मना क्यों नहीं कर रहा है? भाई मना क्यों नहीं कर रहा? गधे छोड़ के कहाँ चले गए स्विमिंग पूल पता करने के लिए। 400 रुपये बोल रहा है, महंगा लग रहा है। अब देखो वहाँ कितना रेट बोलता है, अगर लगेगा वहाँ जाएंगे, नहीं तो यहीं कर लेंगे। अब इतनी दूर आए हैं तो सोच रहे कर ही लेते हैं, वरना फिर ज़्यादा ज़्यादा बोरिंग हो जाएगा कि यार इतनी दूर आए किया ही नहीं। हाँ। ब्लॉग समाप्त करते हुए आज के व्लॉग में मैं हूँ, तो हम जंगलों में आए थे कहीं, तो ये दो आदमी जंगल भिनटट्टे निकल गए हैं, जा रहे हैं। हाँ, और व्लॉग समाप्त करते हैं। व्लॉग आज नहीं समाप्त होगा, अभी घर पहुँचने भाई नहीं, दो व्लॉग समाप्त करते हैं भाई, बहुत टैनिंग हो गई, वैसे ही काला और काला लग रहा है। मेरे लिए तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो टेक केयर गाइस, लव यू ऑल, बाय।